प्रकृति के बीच ब्रेकफास्ट करना अलग ही आनंद होता है। तो अभी हमने यहाँ पर चाय पी है और पराठे खाए हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पे नीचे झरना बह रहा है और चारों तरफ हरियाली है। बारिश हो जाने के बाद पहाड़ों का जो कलर है वो अलग ही दिखता है, बहुत सुंदर दिखता है, बहुत हरियाली है। तो लोग कहते हैं कि आप बरसात में पहाड़ों पर जाने से बचो। बिल्कुल सही कहते हैं, लेकिन पहाड़ों की असली खूबसूरती अगर देखनी है तो बरसात ही जो है सही समय है। आप ऐसी जगह पे जाएं जहां लैंडस्लाइड कम होते हैं, तो आपको जो हिमालय की जो असली खूबसूरती है वो आपको बरसात में दिखती है।